अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़र हाँ असी अपने नवे व्लॉग नाल। अज असी अपना पहला चारा काश्त कर रहे हैं। 5 कनाल 10 मरले असी जैंतर ला रहे हैं तो 4.5 कनाल असी चरी बीज रहे हैं ज्वार, और इंशाअल्लाह 1 महीने तक साड़ी फसल तैयार हो जाएगी और बकरियां वास्ते बेहतरीन चारे का बंदोबस्त हो जाएगा। असी यह चारा ला रहे हैं तो ये नाल जिहड़ी कास्ट ने साड़ी वो काफ़ी कंट्रोल च हो जाएगी और चारा भी बेहतरीन बकरियां नूं सब्ज़ा मिलेगा। और इंशाअल्लाह इस तो बाद भी असी दोबारा चारा ही लगावांगे इस खेत विच। यह साड़ियां ओही बकरियां ने तिन्ने जिहड़ियां असी खरीदियां सन ते माशाअल्लाह तीन क्रॉस हो चुकी ने और उम्मीद है अल्लाह ने खैर खरीत नाल वक्त कढ़िया तो अक्तूबर दे विच इंशाअल्लाह बच्चे डिलीवर करनगियां और यह साडे गोट फार्म की पहली डिलीवरी होएगी। और इंशाअल्लाह ईद के बाद असी कोई और 2-4 बकरियां खरीदांगे और वो भी लवांगे। ईद वास्ते रेट काफ़ी महंगे ने, इस वास्ते असी खरीदारी बंद कर दी है। इंशाअल्लाह ईद तो बाद असी दोबारा खरीदारी करांगे। तो माशाअल्लाह इन्हां दी फिटनेस देखो, बहुत फिट ने। और यह तूत का दरख्त है, ये सारी दिहाड़ी लगी रहंदियां ने। यह देखो माशाअल्लाह कैसे खड़ियां होकर लगियां ने, इंज सारा दिन कभी बाहर तो कभी अंदर। और यह तीसरी है, ये थोड़ा जिहा लड़दियां ने, ये पीछे चढ़दियां ने। इंशाअल्लाह ये नाल भी जल्दी काफ़ी हद तक हुण फर्क है, हुण कट्ठियां रहंदियां ने। इंशाअल्लाह जल्दी है भी बिल्कुल कट्ठियां हो जाएंगी और लड़ाई भी बंद हो जाएगी जी। माशाअल्लाह साढ़े तीन बकरियां आपस काफ़ी अटैच हो चुकी ने तो इन्हां दा बिहेवियर भी आपस काफ़ी चेंज हो चुका है। पहला हर टाइम लड़दियां रहंदियां सन, हुण काफ़ी देर कट्ठा रहंदियां ने, इस वास्ते आपस भी बेहतरीन ने। ठीक है दोस्तों, फिर अज लई इन्ने काफ़ी है। इंशाअल्लाह फिर अगले हफ्ते मिलांगे। अल्लाह हाफिज़।